Assalamu alaikum and welcome to your show. I am your host, Hassan Shahryar Yasin. Hamare show pe aate hain stars, superstars, supermodels. Magar aaj hamare paas aaye hue hain legends. That's right, legends. Inke baare mein jitna bhi kahun, it's just not enough. Magar zyada introduction yahan nahi dunga because there's so much to talk about and so much to know ki main seedha episode pe shuru karunga. Are you ready? Legends, people. Legends. Right here on Telenor Presents Tonight with HSY. Welcome back, and I was telling you that ye jo mara episode hai, this is not like just any episode. Actually, ye mere liye probably pure 5 season ka sabse bada episode hoga because ye log na sirf pure Pakistan ke liye, puri dunya ke liye legends hain, but for me, they are inspirational. I have seen them play, I have hung out with them, I have spoken to them, I've been moved by them. But more than anything else, I have seen legends be leaders. And that is something jiski hame sakht zarurat hai. Aaj wo hame kya apni zindagi ke bare mein batayenge, what makes them tick, what is truly behind all those rumors, and what exactly makes them the superstars that they are. Let's find out. Ladies and gentlemen, Wasim Akram and Shoaib Akhtar. Wasim, Shoaib, welcome to the show. Thank you very much. Legends, when people call you that, what comes to your mind? Legend, Wasim Akram, Waka Yunus, and Zamam, Jayed Bhai, these are legends. Zahir Abbas, Imran Khan, these are our legends. This is a category jo thinner air, hai na, thinner air se above jo rise karte hain, wo. Hum, mere jaise hain, wo shayad match winners hain. The great excitement, win matches, but what they had, what we didn't have, is the supreme fitness. What comes to your mind? When you start playing cricket for your country or represent your country in any sport, तब आपका goal ये होता है कि लोग आपको आपकी जो आपने performances दी हैं पाकिस्तान के लिए, especially abroad, even Pakistan में but abroad obviously matters a lot more. वो याद रखें लोग. So I think उसका ये होता है कि आपको ये होता है कि लोगों को, you know, kids still, I don't know how, it's कई दफा अभी 8-8 साल के बच्चे थे, know me. उनका बेटा आपको तो पता ही नहीं मैं कौन हूँ, कह रहा है मैं पता है आप कौन है. आई थिंक उनके पेरेंट्स उनको यूट्यूब दिखाते हैं, थैंक्स टू यूट्यूब, यूट्यूब दिखाते हैं या उन्होंने मुझे क्रिकेट खेलते पेरेंट्स ने देखा होगा. सो आई थिंक ऑब्वियसली इट फील्स गुड एंड ऑफ द डे एंड यू गॉट लाइक शोएब सेड के यू नो लेजेंड तो आजकल तो वैसे ही लोगों को कह देते हैं, बट इट्स सम टाइम इट्स वेरी ऑकवर्ड भी लगता है जब लोग आपके सामने आपको कह रहे होते हैं, मगर एंड ऑफ द डे आई एम नॉट कंप्लेनिंग. यू डू फील प्राउड. वेल टू मी यू बोथ आर लेजेंड्स, बट यू डिडंट स्टार्ट ऑफ एज लेजेंड्स, यू स्टार्ट ऑफ जस्ट लाइक ऑल ऑफ अस. व्हाट वाज योर डिस्कवरी? आई वाज लाइक एनी यंग किड जो लाहौर में या कराची में या पाकिस्तान में जहां भी है, प्लेड एवरी स्पोर्ट. आई वेंट टू वेरी गुड स्कूल, लकीली कैथीड्रल स्कूल ने बड़ा इम्पैक्ट डाला था मेरे पे स्पोर्ट्स में. I used to play football, hockey. I wasn't really good at soccer and hockey, but cricket was my regular sport, and so was basketball and table tennis. और उसके बाद फिर you know this story happened where I went to the camp and खाली जावेद भाई तो बाद में आए थे, उससे पहले आगा सादत अली थे मेरे क्लब जो लुधियाना जिम खाना है उनके कोचेस थे, साउद खान, सदीक खान, यू नो शरी चाचा शरीफ, ऑल दीज गाइज, यू नो ये वो लोग थे उस दौर में जो क्रिकेट क्लब चलाते थे अपने खर्चे से. Those days, I think अब है नहीं, शायद अभी भी हैं ऐसे लोग शेबी, बट कम है. इसीलिए आई थिंक हमारा जो क्रिकेट क्लब क्रिकेट है ना वो खत्म होती नजर आ रही है. आप फाइटर पायलट बनना चाहते थे, you still at the pitch would have your arms out. क्या ये उसका साइन था कि अब करेगा तो आम गिर जाएगा, एक आम का तो मैं आम कर सकता हूँ, गोडे साथ ही नहीं दे इस तरह करता हूँ, लेकिन उसके बाद क्या रहने दे. अब तो ग्राउंड देख के यार it hurts my knees. I'll be honest with you, when I see the ground my knees hurts. mere khair 6 iske operation hue hain, 5 iske hue hain, do taange tooti hui hain, maar kha ke nahi bowling karke. Acha, so I think you tend to lose lot of bones when you bowling that extreme. Inspiration ye the ki wo jets ke sath mujhe badi fascination hai. Inshallah ek din jahaz lena hai jannat mein. Idhar to itne paison mein to yaar mere khayal mein jahaz mil jayega na, ola
helicopter lena wala only us bachpan mein udate the you know a that you know you got to understand ke someone like Wasim bhai he can play anything he is lying about it. He can't play football ye football isliye nahi acha nahi khelte the ki inzamam khelta tha ye wo today marta tha ये पाकिस्तान टीम ये वाहिद टीम थी ये बताया जब ये वार्म अप पे तुम देखते हो ना मैच से पहले कोई सॉकर खेलता है कोई बॉल थ्रो डाउन करता है तो पाकिस्तान टीम जब सॉकर खेलती थी 90s में एक ही एज के थे सारे तो ये लड़ते थे इंस्टेड ऑफ वार्म आइडिया ऑफ अ सॉकर टू प्ले बिफोर अ गेम इज फॉर 5 मिनट्स 8 मिनट्स टू वार्म योर बॉडी अप बिकॉज हर रोज वो एक वार्म करके बोर हो जाते हो तो ये लड़ते थे ठुडे मारते थे मैच से पहले मैंने कहा यार कोई इंजर हो जाएगा उसका करियर खत्म हो जाएगा सो मैं आई डिसाइडेड आफ्टर वाचिंग ट्वाइस और थ्राइस पाकिस्तान टीम में फुटबॉल मैंने कहा नहीं या मैं रेफरी बनूंगा या गोलकीपर बनूंगा सबसे ज्यादा ठुडे कौन मारता था प्लीज एक का नाम आप भी ले लें इंजी एक और राशिद लतीफ राशिद लतीफ क्या करते थे अगर उनसे बॉल को ले लेना हाँ वो पीछे से आते अगर बॉल लेके उनके निकल गया ना वो पीछे से आते थे एथू रखी डाइव थल्ले पूरी मैच से पहले वकार यूनुस हवा में राशिद लतीफ नीचे और ऊपर दोनों गिरे हुए व्हाट द हेल इज गोइंग ऑन बट बॉल क्यों लिया तुमने मुझसे जब आप लोग खेलते थे सोशल मीडिया नहीं था ट्विटर नहीं था इंस्टाग्राम नहीं था सेल्फियां नहीं थी आपकी पर्सनल लाइफ को नहीं सा देखा जा रहा था आजकल ना सिर्फ क्रिकेट में किसी ऐसी फील्ड में भी celebrity banta because of its social media presence we are now creating stars out of the persona as opposed to the performance the star nahi ye phase hai ye yaad nahi rahe 10 saal baad recently 3-4 ladke retire hue hain gone boom kya big names exactly kind of big but names the thing is dekhe usme the greatest player jo aaya hai wo yunus khan hai you got to remember that jahan bhi score kiya dubai mein kiya sharjah mein kiya ghar ke piche kiya we don't care but he scored ये लास्ट इरा का अच्छा ग्रेटेस्ट बैट्समैन है यू गॉट टू रिस्पेक्ट दैट द रेस्ट इज द फेजेस रेस्ट क्या जी अंगूर खाते हो तस्वीर खींच रहा है एक लड़का सीन दैट की कर रहे हैं भाई नो आई हैव सीन ही कांट बी स्टार लाइक दिस यार यू नो पीएसएल में आई हैव सीन सम यंग क्रिकेटर्स जो भी नए आ रहे हैं दे आर पोस्टिंग अबाउट डेड पिक्चर्स ऑफ डेड किड्स I know it's a tragedy happening in Syria. अगर कुछ help करनी है तो चुप करके you know help करो जाके या Twitter पे दो लाइनें लिखने से help नहीं होती ये definite distraction तो है ये अगर हमारे दौर में ही होती तो हम मेरा नहीं ख्याल मैं साल से ज्यादा खेलता क्रिकेट अगर मोबाइल फोन होते तो I don't think we would have been जितनी पार्टी हमने की है ना हाँ नहीं बिल्कुल सही कह रहे हो आई थिंक हम पकड़े भी जाते बहुत बुरी तरीके से मुझे पता भी नहीं है आई डोंट नो व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट कभी आया नहीं है हम तो कभी मिला ही नहीं है कभी पार्टी मैं कभी ऐसा लड़का था हुआ नहीं कभी भी नहीं हाईएस्ट पॉइंट तो सारे लोग जानते हैं व्हाट वाज योर लोएस्ट पॉइंट इन योर करियर दो एक मौके आए थे एक तो आया था 99 का वर्ल्ड कप वेयर वी क्वालिफाइड फॉर द फाइनल्स एंड लॉस्ट टू ऑस्ट्रेलिया एंड इट वाज द ब्लेम गेम आफ्टरवर्ड्स प्लेड बाय पीपल यू नो नॉट जस्ट एवरीवन बट मोस्ट ऑफ देम हारते हैं दे ब्लेम इज सो हार्ड सो हैवी जूतों वाले हार ले आएंगे ये एक्सट्रीम इमोशंस जो होते हैं व्हाट इज इट ड्यू टू यू पर्सनली ये टाइम लगता है इसे रिकवर करने में यू नो 96 का हम क्वार्टर फाइनल हारे इंडिया से इन इंडिया एंड आई वाज कैप्टन बट आई गॉट इंजर्ड बिफोर द गेम कपल ऑफ डेज बिफोर द गेम आई डिडंट प्ले वी गॉट अ कॉल फ्रॉम पीसीबी नॉट टू ट्रैवल टू लाहौर आई सेड इट्स माय कंट्री कहाँ जाऊंगा मैं पूरी टीम को फिर कराची भेजा उन्होंने वहां रखा हमें 3-4 दिन सो दिस इज बिट टू मच आई एम ऑल की उतनी टेंशन भी मिलती है अगर ऐसे बाकी दुनिया को भी देखो वो स्पोर्ट्स जब हारते हैं तो वो किस तरीके से यू नो अपने क्रिकेट ले लो हॉकी ले लो व्हाटएवर टीम स्पोर्ट आप ले लो वो क्या कहते हैं ओके बैड लक यू ट्राइड बट बेटर नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम हम तो फाइनल में पहुंचे थे उसका तो किसी ने जिक्र भी नहीं किया उसके बाद बस कप चाहिए हमें उनसे ज्यादा कप चाहिए भाई हम तो खेल रहे थे वी वर देयर वी वर ऑल बोथ ऑफ अस वर देयर ऑल ऑफ अस वर देयर या वाज इट्स वेरी टफ टू कम आउट ऑफ दैट सिचुएशन मेंटली यू गॉट टू बी वेरी वेरी स्ट्रांग आई कांट इवन इमेजिन व्हाट इट्स लाइक लोएस्ट पॉइंट बट आई टेल यू द लोएस्ट पॉइंट ऑफ माय लाइफ मैं जब पैदा हुआ लोएस्ट पॉइंट था मैं चल नहीं सकता था 6 साल तक दैट वाज द लोएस्ट पॉइंट माजूर बच्चा बड़ा हुआ तो पायन ने कहा तू पागल है अच्छा आगे चला कि ये डिसिप्लिन नहीं है हालांकि यार कोई भी कोई स्टार था तो नहीं बात ये सिंपली कोई स्टार बन ही नहीं सकता अगर आप डिसिप्लिन हो ना फेयर फेयर ट्रेनिंग ना की हो आपने आपने वर्कआउट ना किया मैच ना जिताए हो पाकिस्तान के तो 96 जब घुटने टूट गए तो मेरे पास एक था मोटरसाइकिल तो डॉक्टर ने कहा 97 टूर था वसीम भाई उसमें बाद में ज्वाइन किया था साउथ अफ्रीका का वो कराया उसका स्कैनमेंट कराया तो घुटना ऐसे जुड़ा हुआ है
ऐसे जुड़ा हुआ घुटना तुम्हारा तो ऐसे है ना वसीम भाई कॉटलेज होगा अंदर वो घूमता होगा मेरा जुड़ा हुआ और टेढ़ा ऐसे और जो लैंडिंग फुट है लैंडिंग एवरी टाइम आई लैंड तो उसमें नीचे ने किसी ने नाइफ रखा हुआ तो वो ऐसे खुपता था वापस आता वो क्या होता था फ्रिक्शन होती थी पानी भर जाता था अब मैंने वसीम भाई को बताना नहीं मुझे पता है डांटेंगे बाहर निकाल देंगे मुझे और तू रोज आने फिट हो जाता है वो सुबह सुबह हम 5:30 जाते थे इसमें से सिरिंजें डाल के पानी निकालते थे खून निकालते फिर इसमें डेपो मेटरल होता है कैना कॉट्स होते हैं जो एंटी फ्लेमेटरीज हैं इसको सुन करके तो बॉल करता था तो मोस्ट ऑफ द टाइम इन माई करियर आई डिड नॉट फील माई लैंडिंग फुट कि मैं पैर किधर रख रहा हूँ हमारे पाँव की फील होती है हमारे पास कि मैंने कहाँ पाँव रखूँ बॉल कहाँ जाएगा नम था इसलिए नम था प्रोफेशनल राइवलरीज बहुत ज्यादा होती हैं टू प्रोफेशनल राइवलरीज कम इनटू पर्सनल लाइव्स एज वेल मेरी तो राइवलरी जो थी ज्यादा वकार से थी हमारी बिकॉज आई थिंक इट इन द एंड पाकिस्तान टीम को फायदा हुआ है कि अगर उसने 5 लिए तो मैंने 5 विकेट लेनी है अगली इनिंग्स में सो शोएब तो बहुत बाद में आया सो यू नो बट वकार से थी बट अगेन इट वाज अ हेल्दी राइवलरी जाएगा और आई सपोज तेरा भी यही माइंडसेट था नहीं मेरी राइवलरी थी मेरी दर्द के साथ आई यूज्ड टू बैटल इट आउट एवरी डे बड़ी अमिता बचन वाली बातें कर रहा हां बहुत ही इज मच ही वांटिंग टू से रहा हूं मेरे जो दर्द से तकलीफ से जो मैं लड़ाई हुआ करती आवाज भारी कर लेना तो वही मैं कह रहा हूं नहीं मेरी अच्छी बात है सही बात मेरे ऑनेस्टली मुझे ये था कि मैं सुबह उठ के यार कैसा फील करूंगा दैट्स अ बिग थिंग मैं कभी गुजरा नहीं ऐसे बट आई डोंट नो यू नो इनके तो आज भी ये भाग सकते हैं मुझे तो कोई अचानक आवाज दे मैं तरह निकल जाता कि भागना पड़ जाए और नहीं मुड़ा किस तरह एंज किस तरह हुआ मैं ऐसे कैसे अचानक आवाज दो मैं डर जाता ऑनेस्टली यू नो प्लेइंग फॉर योर कंट्री नाउ विद योर कंट्री दैट्स ड्रीम कम ट्रू यू नो इट वाज फन इट वाज द ग्रेटेस्ट फन दैट यू कैन एवर हैव जो वसीम भाई को आप वसीम भाई इस चीज को समझ सकते होंगे जब बॉल लगता था ना विकेटों पे अंदर से खुशी आती थी ऐसे हाय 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 हैं हाय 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 ऐसे ऐसे बस सारा कुछ मेरा ही है समझे you got to explore you got to groom yourself somehow but the people who just was there 20 years ago still standing there and not groomed even one bit aaj bhi pain ab main naam nahi leta na daso daso ye daso saint moritz mein baithe hain saint moritz mein kadai italy to aa gayi You were in Saint Moritz, one of the best places in the world. In Switzerland, we were playing cricket. This was 3-4 months ago. We were playing cricket on a frozen lake. That freezes in winters, February. Yeah. It was -12 degrees. And one of the best hotels in the world we stayed at. Yeah, Buzzroot. Yeah. And kadai aayi Italy to. Mujhe phone aaya. Mujhe phone aaya. Main naam nahi le raha ye. Kiske mangwaye the? Main jaanna chahunga. Kadai kiske liye aayi thi? अब बता नो द एक्चुअली द प्लान वाज तू रोटी खानी मैं कह नहीं मैं नीचे से जाकर खाऊंगा अच्छा स्टेक बनवाऊंगा बाहर से रेस्टोरेंट ओए विनेश से कड़ाई आ रही है मैं कितने किलो कहने 6 किलो मैं कहा बाकी को भी बुला ले नहीं नहीं असी आपस से खावांगे वो आधा किलो खाई नहीं है और 6 किलो बाहर फेंक दिए और जो वेटर था गर्म करने आया था कह रहा सर मैं किस तरह गर्म करूँगा ये चीज़ क्या है वो एडी बडी कड़ाई है एडे बडे उसी नान पेन ते क्या सर गरम गरम हमारे ओवन नहीं ऐसा कोई वीडियो बना के भेजी है एंड आई वाज प्लानिंग टू आई हैड एक्चुअली वेंट देयर वो नीचे फ्रेंच रेस्टोरेंट था आई वेंट देयर विद शनीरा सो आई डोंट नो अबाउट यू गाइस मुझे नोबू का हां नोबू तो मुझे इनका पूरा वीडियो आया कड़ाई की तस्वीरें उसमें पूरे वीडियो कौन थे किसने कड़ाई भेजी हमारे पाकिस्तानी क्रिकेटर सब पर्सनल बात मैं फिर तुमसे पर्सनल बात पूछूंगा अच्छे रहोगे नहीं यार ये बंदे वो बात में कर लेंगे वरना मैं मारा जाऊंगा शोएब नोस टू मच बॉलीवुड मूवीज ने आपको आवाज पुकारा आपको यहाँ की मूवीज ने आवाज आपने क्यों नहीं की आई वाज अनश्योर कि मैं खेल सकता हूँ नहीं खेलूंगा लोगों ने बड़ा डराया हालांकि वो फिल्में करनी चाहिए थी व्हाट इज द गैंगस्टर और उसमें ज्यादा कुछ करना भी था गैंगस्टर है वो बस ऐसे ही रहता है ऐसे ही रहता है कैसे सर अभी पॉलिटिक्स क्लियर भी है छोड़ो अच्छा वो भी है अभी अभी वो भी है ना अच्छा तो वो उन्होंने कहा कि ज्यादा आपको कुछ करना नहीं क्योंकि आपके अंदर एक एनिमल है बस वो हमने कैमरे में कैप्चर कर ज्यादा एक्टिंग कर रही नहीं तो मैंने कहा जी मैं नहीं कर सकता मूवी मुझे क्रिकेट खेलनी है अभी और मैं क्रिकेट खेलता रहूंगा क्योंकि मैं टाइम नहीं दे सकूंगा नहीं हूँ कितने जा सकते दादा ही आए नहीं हो पाकिस्तान आया तो दादा आ जाएगा अच्छा आप दादा कैमरा फोकस करना था हाँ
हो गया जी कैंप्लास्टी चलो माय इंडस्ट्री इज ग्रोइंग It will grow to the certain level. I'm really happy for them. So are you, by the way. You're also growing. Yeah, I'm growing. But, yaar, hum Wasim bhai dekhe, 55 saal ke ho gaye hain. Lagte hain. Look at Khan. 52 ka bhi hona hai, 55 saal abhi kahin ja rahe hain. Ab main aur shayad dekhe, dekho, mashallah, abhi 37 ke. Haan, mashallah. Lagte bhi ho. Side se. Samne log babe lag rahe hain. But the thing is, I don't, it doesn't cross my mind, yaar. I mean, I'm not chafaying, tumkafaying. It does not... It really by the way, Sheru, हर क्रिकेटर के अंदर एक बहुत बड़ा एक्टर छुपा हुआ है। But I think you guys would make great actors. I think movie जितनी हम लोगों की association है आपके साथ, not just on cricket but as people now, personal lives. आपकी personal lives are so. अच्छा चलो सच बोल देता हूँ। There's a script called राजा। अच्छा। लाहौर का गैंगस्टर है। वो कैसे ट्रांसफॉर्मेशन होती है? ये इस पर बात चल रही है। हो रही है। मैं बता रहा हूँ। वैसे आगे अभी साइन करना नहीं करना वेरी गुड अभी इसने बताया ना नहीं ये बता दिया है बट थिंग इज अभी साइन करना नहीं करना मुझे नहीं पता जो शो होने जाने से पहले मैं कन्विंस करूंगा कि तुम साइन करो अभी तूने करनी है आई विल कन्विंस यू सर यू डोंट हैव टू कन्विंस यू जस्ट हैव टू से इट आप कह देंगे मैं कर लूंगा यू आर द बैड बॉय ऑफ क्रिकेट यस व्हाट मेक्स यू अ बैड बॉय व्हाट मेक्स मी अ बैड बॉय मीडिया No. But why would media what do you feed to media that makes you a bad boy? There is obviously something jo tumse nikalta hai. Dekhiye, badi simple si baat hai. You take your time. No rush. Makes you a bad boy. Wo piche music nahi hota tak tak music on kariya thoda. Music on kariya. Acha, I'm going to ask you one question. Question karna duniya sabse aasan kaam hai. And name one famous person in Pakistan. Who's not controversial? Miss Ball Huck. Slowly खेलता था. That's not controversy. That was his game. नहीं controversial नहीं. Yeah. क्या कह रहे? I gave you a name. I'm talking about the superstars, यार. Please. Fawad Khan. जी? Fawad Khan. Yeah. Not controversial. Not controversial. Not controversial. No controversy. No, I'm talking about the legends. Enough said. जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल absolutely. I think the right word bad boy नहीं होगा शेबी के लिए, right word होगा rebel. Rebel probably. Rebel. Yeah. Yeah, controversially yours. Cause. Controversially yours. Yes. अच्छा तो अब सख्त सवाल कर रहा है. शेबी आया ना सोचे बैठे थे ना, इसमें तंग करने थे, आस्ता आस्ता. अब दोनों ने किताब लिखी, आपने autobiography लिखी, आपने controversially yours लिखी. इस किताबों में एक चीज जो आज उस किताब में आपने डिस्क्लोज किया जो लोगों को पहले नहीं पता था वन थिंग नहीं माय किताब व्हेन माय केम आउट ऑटोबायोग्राफी 98 आई प्लेड फॉर लैंकाशायर फॉर 10 इयर्स एज वेल एज इन ओवरसीज सो दैट ही वाज अ बेटर बेनिफिट इट्स जस्ट अ क्रिकेटिंग बुक दैट यू नो स्टोरी अबाउट माय सेल्फ अबाउट 92 वर्ल्ड कप यू नो इट वाज अ जेनेरिक क्रिकेट बुक सो कोई कॉन्ट्रोवर्सी थी नहीं आई थिंक शेबी की तो रिटायरमेंट के बाद आई है सो इसमें इसने बातें की होंगी मैंने पढ़ी नहीं इसने दी नहीं मुझे इसलिए खरीद नहीं रहा इसकी किताब में सोच ले तूने किताब ही नहीं दी अच्छा जब भी आप when you ever write the book then you tend to make more enemies than a friends तो जब पता लगा because obviously जब लिखूंगा पता चलेगा you should ask me भी मुफ्त में बता देता but the thing is whatever you write they write opposite whatever you write in the book written in the book to take the one reference point usko news bana denge out of context maine Wasim bhai ke bare mein likha Wasim bhai wants to go along with the same squad aur nahi chahte ki Shoaib khele aur same squad ke sath main jaunga puri test series mein to main bowling squad bana main kyu disturb karu ye that was the actually the contest mein maine ye likha aur unne kaha ji Wasim bhai ne nikal diya mujhe ye kar diya wo kar diya Wasim bhai naraz ho gaye fir maine unko phone kiya maine bataya Wasim bhai maine ye nahi ye likha सचिन के बारे में लिखा आई वाज बीन अपसेट आई वाज इन इंडिया सो दे वर शोइंग एवरी न्यूज़ चैनल वाज टॉकिंग अबाउट मी एंड शोएब वो भी कोट अनकोट उनको पता चल रहा टीवी के थ्रू नॉट नोइंगली व्हाट इज रिटन इन द बुक अच्छा सही सेम विद सचिन तो मैंने लिखा फैसलाबाद में उसकी एल्बो में दर्द है तो एल्बो में दर्द होता है यार हुक पुल Wasim भी पता है कि मारना बड़ा मुश्किल होता है यार और इतनी तेज बॉलिंग हो रही हो तो मैंने कहा सचिन वाज अनकंफर्टेबल कि उसकी एल्बो टेनिस एल्बो में दर्द था तो आई वांटेड टू यू नो एक्सपोज हिम अब उसका क्या उल्टा निकला सचिन शोएब से डरता था अब पूरा हिंदुस्तान मीडिया मेरे पीछे पड़ गया देयर्स अ आवाज इन द न्यू जनरेशन नाउ दे आर वांटिंग यू टू कोच पाकिस्तान की नेशनल टीम नोबडी इज वांटिंग मी टू कोच दैट्स अ रॉन्ग कांसेप्ट द पीपल
when we ask this question, they ask this question. Does the PCB want you? I haven't been asked PCB once in the last 10 to 15 years since I retired. Why not? Coaching is a special skill. जो मेरे में मेरा अटेंशन स्पैन इतना ज्यादा नहीं है कि मैं सारा 24 घंटे कोचिंग कर सकूं. माय अटेंशन स्पैन इज आई कैन ऑर्गेनाइज द कोचेस, आई कैन ऑर्गेनाइज द टीम, आई कैन चैट विद द फास्ट बॉलर्स, आई कैन ऑर्गेनाइज स्टफ. दैट्स व्हाट माय आई थिंक माय स्ट्रेंथ इज. सो आई स्टिक टू माय स्ट्रेंथ. मुझे कभी ऑफर भी नहीं आई तो हम तो ऐसे ही कहते रहते हैं वसीम क्यों नहीं करता भाई, मैं कहेंगे तो करेंगे ना कोचिंग, अपने आप कहां चला जाऊंगा. बहुत सा हैरान हूं कि पीसीबी वुड नॉट हैव आस्क्ड यू फॉर समथिंग लाइक दिस. मैं पिछले साल कर रहा था प्रोग्राम किलो पाकिस्तान स्टेज शो कर रहे थे, तो किसी ने पूछा यार कि आप टीवी काम कर रहे हैं, तो मैं सेठी साहब के साथ बैठा था. मैं कहा जिनको क्रिकेट चलानी चाहिए थी वो टीवी चला रहे, जिनको टीवी चलाना चाहिए वो क्रिकेट चला रहे. सुनने बड़े सीरियस सवाल पूछा मगर देयर सम फन गेम्स एज़ वेल. कुछ तस्वीरें होती हैं जो हम लोग देखते हैं एंड वी गो बैक एंड वी थिंक व्हाट वाज गोइंग ऑन देयर, ये क्यों हो रहा था और ये लुक क्या थी और इस इमेज में क्या हो रहा था. मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा एंड आई वांट यू टू जस्ट एक्सप्लेन टू मी what is going on. Sure. First up, ye kya ho raha hai Wasim? Ye mullet. Abhi serious mullet. Baal side se bhi hai. Aur ye hai mere khayal mein 88 89 ki tasveer hai. Aur tab by the way aap jo dekh rahe hain ye fashion tha. Haan. So I had to follow fashion. Mera fashion tab tha jo jaise Imran Khan ke baal hain waise mere hone chahiye. Nahi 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 Sim bhai please khol ke baat kare. Ki to hai. Dobara lagana tasveer. Ye mixture hai Amitabh Bachchan aur Imran Khan. Bingo. मैं बता रहा हूँ ये तस्वीर क्या है, ये तस्वीर पे है ना, ये वाली तस्वीर पे है. ये हम ये कौन है ना? पाकिस्तान के रिश्तों को मजबूत कर रहे हैं. ये कौन है? शाहरुख खान. काफी ज्यादा मजबूत नहीं हो गए? हाँ बड़े मजबूत हुए हैं रिश्ते यार. मैंने शाहरुख कहा आंखें तो खोल लो यार, इतनी जोर से पकती. लेकिन शाहरुख क्या करता है, एक बात पूछ लेती शाहरुख, कहता है शोएब याद रख. मैं कह शाहरुख व्हाई डू यू किस अ लॉट एवरी टाइम यू मीट एनीवन यू किस टू मी. कहता है यार they're a star, I'm a star, and they're a fan of mine once in a lifetime. Minute I kiss them, they become a fan of me for the rest of their lives. And that's how I create my audience. तो तू अब शाहरुख का फैन है. और मैं जब ऐसे होता है अब मैं अपना एक फैन बनाऊंगा. खींचो तस्वीर. ये बहुत अब तू फैन हो गया ना. या या हमेशा हमेशा के लिए forever. जो मर्जी कर लो वसीम भाई मेरे फैन नहीं हो सकते. क्यों? सिर्फ शायद अफरीदी. परेशान देख रहे हैं. हां ये देख. अच्छा आउट बताएंगे उसे. एक मिनट एक मिनट एक मिनट. ये है आई थिंक मैंने आउट किया ये ग्लेन मैकग्रा को 99 वर्ल्ड कप लीड्स. एंड देन उन दिनों उस 99 में क्राउड अंदर भागा था. तो ये आउट करके मैं सेलिब्रेशन के दौरान ऐसे ही गया हूं और सीधा ड्रेसिंग रूम में घुस गया हूं. ये जी दोस्तों जी. ओके दैट वाज बांग्लादेश. लाइक शोएब सेड इंडिया में काम आपको स्टार स्पोर्ट्स वगैरह प्रॉपर पूरा पैसे देते हैं, काम भी पूरा कराते हैं. सो ये इट वाज 40 डिग्रीज एंड द प्री और पोस्ट शो. प्री शो मैच से पहले डे नाइट मैच था तो उसे 1:30 1:00 बाहर डेढ़ घंटे का शो था. हिंदी में भी था और इंग्लिश में भी था. तो आई वाज स्विचिंग फ्रॉम हिंदी टू इंग्लिश, उर्दू टू इंग्लिश. एंड उसके बाद पसीने तो आने थे. सो आई वाज जस्ट ट्राइंग टू गेट कूल ऑफ. नहीं नहीं ये शुगर आई हुई है. ये मोमेंट है बड़ा. ये बचपन से मुझे शौक था लेपर्ड का. असल वाला लेंस का मैं 100 रुपए ला लो. ये जी ये सोच कर रहे हैं. ये मैं देख रहा हूँ वसीम भाई ग्लासेस कितने लिए हैं तुमने? एक्स्ट्रा पैसे देख लेती है सर. एक्स्ट्रा पैसे नहीं, ये आप बिठानों से लिए. ना ना अबे गुची गुची थे तब. गुची दिखाई नहीं हुआ इसमें. तू भी देख लग रहा है दीनानाथ चौहान. नहीं मैं लग रहा हूँ. नहीं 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 ये मैं लग रहा हूँ कैदी नंबर 786. दीनानाथ चौहान. कुछ नाम लूंगा. ओके और आप मुझे बताएंगे व्हाट्स द फर्स्ट thought that comes to mind jab main ka naam. Don't worry brother, we are very spontaneous. Well, I know you are, so I'm going to start with you. Shahid Afridi. Chakka maro. Good one, I'll remember that. Esamul Haq. Esamul Haq tennis player hamare jo hai. I think usne Pakistan mein tennis ka naam bahut bada kiya. He is a tennis superstar of Pakistan. One word mushkil hai explain karna bhai. Waqar Yunus. Nine fingers. उनकी एक उंगली नहीं है ना, उनकी नौ है. मुझे नहीं पता था. मैं दस रहे ना. अच्छा मैं 12 साल की हड्डी वाला ना, मैंने पता है. अच्छा जावेद मियादाद. स्ट्रीट स्मार्ट.
I think one of the greatest batsmen I played with, not under and with. Imran Khan. Inspiration. Inspiration. Thank you, Imran Khan. Had it not for you, I would not be a cricketer. Wow. That's good. That's deep, huh? That's deep and let's hug, yeah. Thank you, Imran bhai. Imran bhai. Oh, tu? I was hoping that you, I'll be remembered as well. Jab mujhe bhi kiss milne wali thi, but ye ho na saka. Koi political agenda kabhi hoga aapka? I think I've done enough stress in my life. See, charity changes the destiny of the people, but the politics definitely changes the destiny of the nations. So every man and every girl should come into politics and should help. Right. This time will only tell. Are Wasim and Shoaib good friends in real life? Yeah. We got to know each other very well. We spent quite a bit of time last year, about 6 months, 3 months on a trot, day in, day out. I would say in a recent past. Because Wasim bhai was such a legend. He was like a world apart from me. And we looked up to him. I still look up to him. You know, he's a dear friend. He's like a fatherly figure. He's an elder brother. He's a friend. Fatherly, at the same time, you know. But the thing is, at the same time, you know, we've gotten to know each other pretty well once we started working with each other. So we opened up a bit. You know, maza aaya Wasim bhai ke saath. He's a very innocent guy when it comes to you know, sharing with him, forgiveness is the biggest quality that he had. इसलिए कि तुम लोग अच्छे दोस्त बन चुके हो कुछ महीनों में तो I'm sure एक दूसरे नहीं वी ऑल वेरी गुड फ्रेंड लेकिन डिस्टेंस था डिस्टेंस मगर इस डिस्टेंस अब कम हो गया होगा जिसकी वजह से हम नेक्स्ट गेम खेलेंगे आपने गेस करना है 10 सेकंड में इनको गेस करवाना है कि ये कौन इंसान है 3 2 1 गो बोल भी सकते हो छोटा वो बैट्समैन कैसे करता है बोल भी सकते हो उसको मार भी रहा था तस्वीर में मैं सचिन तेंदुलकर वेरी गुड नेक्स्ट गो क्या हाल है सिम भाई इंजी यार तो मेरे लड़ाई कराएगा शुरू इंजी भाई आई लव यू ये मजाक होता है यार मैंने कभी मुझे पता भी नहीं था कि रेफरेंस हो सकता है हां जी गो क्या अमेरिका में 10 हुबलो गाड़ियां लेके आया था ब्रायन लारा कैसा वेरी गुड या हां ये देखें कोई बात करनी हो आंखें बंद कर लेते हैं कोई बात सुननी हो खोल लेते हैं क्रिकेट बोर्ड में है जिनको क्रिकेट चलानी चाहिए थी हम यहाँ बैठे हैं वो बोर्ड चला रहे हैं शेट्टी साहब ये क्या था आंखें बंद करके अच्छा कोई अपने मतलब की बात ना हो ना आंखें बंद कर लेते हैं सुन लो सर मैं तानू कह रहे अच्छा गाल अपने मतलब की आंखें खोलने नोट करना ओके गॉड गो जी टेनिस प्लेयर से शादी की है शोएब अख्तर ये भी कहते थे हमें दोल दो पांच होते हैं आई डोंट नो दैट जॉय बाय सेइंग हां हां जी How much is that? I know. देख लो भाई फोकस कर लो ला जी हाँ जी जल्दी करो बीसीबी के चेयरमैन थे बहुत ज़हीफ थे एजाज भट्ट उसके उनके बाद आए थे इनसे पहले थे नहीं एजाज भट्ट के बाद इनसे पहले सेठी साहब से पहले थे हमारे मैनेजर भी थे इंडिया टूर पे खबर नहीं Yes. How was it? Shariar sir. Shari. Oh ho. PCB India tour pe manager. Bhatt sahab ke baad. Chalo. Chalo. Ek miss ho gaya. Chalo next. Sorry. And go. Yeah, main explain technique. Sharo. Puppy kar rahe hain na aapne. Acha. Shoaib. आपसे एक सवाल है हाउ डू यू एड प्योरिटी इन योर लाइफ दिल से साफ जो है कह दिया तेरे सामने यू नो यू आस्क मी द क्वेश्चन कसम से मुझे कुछ और भी होता मैं तुम्हें साफ बता देता जो है इधर ही है
You see, the funny thing about the screen that captures you, it captures your lies. And it connects you with the people with this 24-inch. Agar tu sach bol raha ho. In a priority, apne aap se, wo Wasim bhai ke, mujhe hamesha kehte hain, mere Wasim bhai se baat hoti hai, Wasim bhai kehte hain, yaar Shoaib, hame sach bolna seekhna pada hai. Hame ghar baithe hue, bachcha saath baitha hai. Phone pe keh raha hai, main Karachi hu, baitha Lahore mein. Phir kehte hain, bachche nek nahi hai, bachche tarbiyat yafta nahi hai. Beta bahar se hi keh dena, ghar pe nahi hai. वो बच्चे को तू क्या सिखाएगा? You know, सच बोलना पहले अपने आप से सीखो कि यार मैं क्या हूँ. अगर वो कर लिया तो हमने सबसे hardest thing to do to yourself, to speak truth about yourself and to yourself. और बाकी यार, it is important to forgive, it is important to get better. Wasim भाई और मुझे इतनी तप चढ़ती है ना यार, you know, whenever we went out, you know, वो 20 साल यार 25 साल पहले क्रिकेट खेले थे, वो 25 साल वाले जोक हैं, 25 साल पहले वाली लाइफ है, स्टैग्नेट लाइफ है, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है. ओए पायन पायन, और देखो ना पायन है, हो गया पायन हो गया. और यार इंग्लिश मैं मानता हूँ मुश्किल जुबान है, और यार 25 साल से बाहर घूमे यार, एटलीस्ट पिक अप योरसेल्फ एंड लर्न सम इंग्लिश. ग्रूमिंग क्रिश्चियनिटी वेंट बैक टू स्पेन, दे लर्न अरबिक फर्स्ट टू कॉन्कर द स्पेन. So, यार इसमें कौन सी बुरी बात है, हर बुरा काम हम सीख लेते हैं. इंग्लिश बोलना नहीं सीखनी. जी 1 2 3 व्हाट डू थिंक अबाउट द पिच Wasim भाई, व्हाट हैपेंड टू द मैच टुडे? बॉयज डन वेरी वेल. 1 2 3 वो आगे चलो भाई, कोई और भी सीख लो. टॉक अबाउट द टीम, टॉक अबाउट द मैनेजमेंट, अबाउट योर परफॉर्मेंस. मैं अपने यंग जो बच्चे आते हैं, जो यंगस्टर जो आते हैं, मैं कहता हूँ अंग्रेजी चलो छोड़ देते, हाँ उर्दू बोलना सीख. बिकॉज आजकल के स्पोर्ट्समैन स्पेशली क्रिकेटर्स इन आ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, इन पाकिस्तान इंडिया सब, यू नो हैंडलिंग द मीडिया इज पार्ट ऑफ द जॉब एज वेल, अपार्ट फ्रॉम प्लेइंग स्पोर्ट्स एट द हाईएस्ट लेवल, हैंडलिंग द मीडिया. एंड व्हेन यू गोइंग इनटू प्रेस कॉन्फ्रेंस, मेक श्योर वो क्वेश्चन आपसे वो पूछेंगे जो आप जवाब देना नहीं चाहते, तो प्रिपेयर होके जाओ. पहले जवाब आपके जेहन में होने चाहिए ये. अगर आप ब्लैंक जाओगे तो गलतियां आपसे होंगी, उर्दू भी नहीं बोली जाएगी. तो मैं उन्हें कहता हूँ उर्दू टेलीविजन के आगे, मुझे अगर मैं तुम्हारा इंटरव्यू सुन रहा हूँ, वॉन्ट टू नो कि तुमने क्या मेहनत की, तुमने क्या किया, फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो. तुम बस यू नो वही बात करते रहते हो, अपने आप को रिपीट करते रहते हैं, बिकॉज प्रैक्टिस नहीं करते. एंड बिसाइड बीइंग अ पीसीबी एडवाइजर एंड टू चेयरमैन एंड ब्रांड एम्बेसडर ऑफ पीसीबी, क्या एडवाइस किया तुमने उनको? We had to have a meeting during the PSL. PSL got very hectic, could not have the meeting. But main unko yahi encourage kar raha hu, there has to be classes about the media handling, about the speaking power that you need to have. If not Urdu mein, lekin bolna kya hai? Kaise present karna? It's not you representing, it's you representing the Pakistan. सवाल खत्म तो नहीं हो गया? सवाल खत्म हो गया, जो बड़ा अच्छा जवाब था. मैं कुछ पहले आपके पहले वाले पार्ट पे मैं इतना ज्यादा खुश हूँ. तो ट्रूथनेस यहाँ से शुरू होती है, ऑनेस्टी घर से शुरू होती है, खुद से शुरू होती है. आई थिंक ये probably is one of the best things I've heard in a very long time. Because आप सही कह रहे हैं, हमें घर पे हर जगह पे इतने लोगों के आगे खुद इतनी गलत बातें कह देते हैं. How can anyone possibly consider us to be honest? Honesty starts at home. But where does Wasim's flavor of life come from? I think every day is a flavor to me. With my two boys, with my little one, with my wife, waking up at 7:15 in the morning, going to bed early. I love sun. I enjoy sun every morning when I go out for my run, wherever I am in the world. So my life is simplified. Simplify ho gaya, you know, wo unnecessary jo hota hai na baggage, wo nahi hai. So that motivates me every day. So I try to enjoy life and try to be happy all the time. We I just saw a picture of you recently posted. Yeah, ab to sari zindagi jo hai Twitter or Instagram pe. Yeah. I was seeing you work out at the gym and whatnot. अपनी जिंदगी के ना सिर्फ सीरियसली ना और मेंटली बट आल्सो फिजिकली अपना ख्याल रखना आल्सो इज वेरी. देखो आप टेलीविजन पे काम करते हैं, इवन एज अ कमेंटेटर कोई इधर काम कर लिया, सो यू गॉट टू लुक द पार्ट. मेरे इतना पेट इतना बड़ा मुंह होगा तो मेरा नहीं ख्याल काम मुझे मिलेगा. एज यू नो अपीयरेंस मैटर्स, ऑफ कोर्स इफ यू लुक द पार्ट you'll get the part. Oh, absolutely. I like that. And you both look the part. And yes. No, buddy. Tumhari to movie aa rahi hai. I'm over, mate. Chalo, tumhari to movie aa rahi hai. Last sawal hai ji. PSL versus IPL. Okay. What are our strengths and what are our weaknesses? And PSL brought cricket back to Pakistan. Where are we? It's very difficult to compare both the leagues. Wahan 1.3 billion people hain. Hamare yahan 200 million people hain. 20 crore. Aur wahan hai 100 crore. To market to badi hai.
पैसा वहां ज्यादा है. बट अगर आप देखा जाए टेलीविजन ऑडियंस के लिहाज से, सो PSL इज एट पार विद IPL इन माय ओपिनियन, बिकॉज वो भी 70% देखते हैं, 60% यहाँ पे 70% पाकिस्तानियों ने इस दफा PSL देखा. सो वी आर गेटिंग देयर, वी आर ऑन द राइट ट्रैक एंड वी आर प्रोड्यूसिंग प्लेयर्स फ्रॉम PSL. इट्स अ बिग डील फॉर पाकिस्तान. इट्स वन ऑफ द बिग, इन फैक्ट द बिगेस्ट ब्रांड वी हैव इन क्रिकेट. एब्सोल्युटली रॉन्ग कंपैरिजन विद द PSL एंड IPL. IPL इज सर्टेनली अ बिगर ब्रांड विद अ बिगर मार्केट, विद अ बिगर मार्केट शेयर, विद द ब्रांडिंग दैट दे नो हाउ टू ब्रांड देयर IPL. बट द बिगेस्ट एडवांटेज फॉर IPL, इट इज हैपनिंग विद इन हिंदुस्तान. The minute PSL is going to happen in Pakistan with a full stadium with a lot of branding coming in, then there is a two leagues going to be at par with each other. And I would vouch for PSL. The reason why, कि आज हमने ये PSL out of nothing we created a brand. And certainly comparing PSL to IPL is not justified because PSL Pakistan में हो ही नहीं रहा. जब पाकिस्तान में PSL पूरा आ जाएगा, you will see it, you will know it. Sponsorship will come, the crowd will come, and the branding will come. At the same time, the viewership is going to go skyrocketing. And of course, the owners who have paid so much money. Exactly. I mean, kudos to all the owners. Yeah. हर साल पैसा लगा रहे हैं और पैसा बना नहीं रहे. So जब ये पाकिस्तान में आएगा, then I think investment को कुछ, I think उनको थोड़ा बहुत profit मिलना. But it's a very own brand of Pakistan. We got to celebrate that. We do. हम आपको भी मुबारकबाद दे रहे हैं. It's a bit early. आपके भी 24 years almost done in this industry. 24 years, yes. So you are going higher and higher and higher. एक साल की उम्र में मैंने शुरू किया था काम. 24 साल हो गए. Wow. How time flies, buddy. Time does fly, but I want to thank you both. बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि आप आए. Ladies and gentlemen, legends are not just made. I think legends are born, and these two for me are legends. I guess it'll be suffice to say that boys ne bahut acha khela. So isi ko madhaz rakhte hue main aapse khudafiz kehna chahunga. Keep watching this space, keep applauding PSL as well, and keep applauding our legends, because without them we are truly nothing. This is HSY, and this has been Telenor Presents Tonight with HSY. Good night. To watch another exciting episode of Telenor Presents Tonight with HSY, subscribe to Telenor Pakistan's YouTube channel.